चलिए दोस्तों, इस सवाल का आंसर देने की कोशिश करते हैं जो हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। ये वेन डायग्राम है, तो इसका आंसर देने का कोशिश करिए प्लीज़। तो इसका आंसर देखिए, इंडिया एशिया महादेश का एक देश है। एशिया महादेश का एक देश है और अफ्रीका एक अलग महादेश है जो एशिया महादेश से कोई संबंध नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों।